सो हाँ जी दोस्तों की हाल चाल ने वेलकम बैक टू माई चैनल G.S Films। तो दोस्तों जी अज दिन बहुत ज़्यादा खास आ। तो दोस्तों अज के दिन आप दवांगे साड़ी नवी कार की डिलीवरी तो आप चलते हैं जी हुण कार लैन। उम्मीद है तुहानूं वीडियो अज वधिया लगूगी, टॉप की लगूगी। तो किहड़ी कार है किहड़ी कंपनी की है ये तुहानूं वीडियो अगे पता लगूगा। प्लीज़ पूरी वीडियो टे लैंड तक देखियो। तो आप वीडियो करते हैं जी शुरू। राइट नाउ वी आर इन जीप शोरूम तो आ इतने भाजी ने हेलो हाय तो इन्होंने सानू गड्डी सेल की तो लिमिटेड मॉडल का साडा तो भाजी आह वाला केड़ा मॉडल है ये सर लॉन्गीट्यूड ऑप्शन है जी साडा लॉन्गीट्यूड ऑप्शन है। ओके ओके ये पेट्रोल 1.4 ऑटोमैटिक विच है ठीक है जी ते विच जनरेट 163 bhp 250 Nm टॉर्क। ओके ये सारे सस्पेंशन है फ्रीक्वेंसी डैम्पिंग सस्पेंशन अपने जेडे गड्डी दी ऑफ रोडिंग विच हर ऑफ रोडिंग च कैपेबल है। ठीक है सो गाइस ये हैगी जी अपनी जीप कंपास तुसीं देख सकते हो। ये नैक्सट डे आ ते पेट्रोल वेरीएंट आ ते ऑटोमैटिक देख सकते हो जी। बाकी तुसीं सोचते होगे MG क्यों नहीं लेती, सेल्टॉस क्यों नहीं लेती, हैरियर क्यों नहीं लेती। बाकी रीज़न तुहानूं दस्सांगे अगली वीडियो च। बाकी तुहानूं उम्मीद आ गड्डी साडी पसंद आई होगी। देख सकते हैं जी काफ़ी वधिया इहदा इंटीरियर आ ते लैदर सीट्स आ पूरियां ते हैंड ब्रेक है नहीं की हैंड ब्रेक की थां बटन आउंदा है ट्रैक्शन कंट्रोल नाल। बाकी ये जिहड़े वॉल्यूम वाले बटन ने वो पिछे लगे हुए आ। बाकी काफ़ी सोहनी चीज़ आ, चलने च बहुत स्मूथ आ ते उम्मीद आ तुहानूं वीडियो वधिया लगी होगी। जे वधिया लगी प्लीज़ हिट लाइक शेयर एंड सबसक्राइब माई चैनल। तो फिर मिलांगे अगली वीडियो अगली वीडियो तुहानूं दस्सांगे। जे किसी ने कोई भी क्वेश्चन पूछना है वो भी दस्सांगे किन्ने दी है कमेंट च पुछ लो, आई विल आंसर। एंड पिछों देख सकते हो काफ़ी स्पेस है जी। ब्लैक कलर की थोड़ी केयर करनी पैंदी बट मैं सोचा इनू सैरामिक कोटिंग करा देंगे। बाकी देखो की बनता सैरामिक कोटिंग कराने वेले वो वीडियो बनावांगे तुहानूं दिखावांगे। तो फिर मिलांगे अगली वीडियो। बाय बाय, सी यू, टेक केयर। उम्मीद है तुहानूं गड्डी वधिया लगी होगी।